तो गाइस इस वीडियो में ना आपको देख सकते हो सबसे मस्त टायर स्प्लेंडर प्लस में आपको दिखाने वाला हूँ। टायर जो नवा आजकल ट्रेनिंग चल रहा है आपके स्प्लेंडर बाइक के लिए, वो चीज़ हम डाल के आपको दिखाने वाला हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले भाई। इस तरह का टायर के रिलेटेड हर तरह की जानकारी आपको देते रहता हूँ। देख सकते हो जो ये टायर का साइज हुआ है 110 90 18 और जो ये कंपनी है TBS का कंपनी है। और देख सकते हो जो पहले टायर लगा हुआ है वो काफ़ी ब्रिक टायर है। और ये देख सकते हो कितना मोटा टायर है और कितना बढ़िया, बहुत बढ़िया लगेगा लुक। जिन्ना दस ट्यूबलेस ट्यूब वाला नहीं पहना है किसी ने ट्यूबरी पड़ी हो नहीं, ये भी ट्यूबलेस वो भी ट्यूबलेस। ट्यूब वाला होता पतला टायर जैसे वो सब टायर है ना, और ये तो इतना बड़ा टायर है। ट्यूबे के पीछे रहती मैं हाँ टायर के पीछे रह दूंगा। दोनों गाड़ी दिखा देना, सेम ही है। हाँ गाड़ी दिखा टायर नवा मिलूगा। अच्छा। और 5 साल की फुल लेंथ की गारंटी है। हाँ टेढ़ा करके तो टेढ़ा करके मैंने पूरा टेढ़ा कर तनु। हाँ एक मिनट।